सीधे दूँ बस ठीक है अगर कर थोड़ा कर वो तो बाहरी साइड जोड़ी का अजय भी कैम में मोहम्मद अरफान से मोहम्मद इमरान जी आते पास जूस वाले खड़े बैठे ने जीना की जीना किसे बात से जीता गोदा ला दे हाथ में गोदन लगाने सीधा कर सीधे दूँ बस ठीक है अगर कर थोड़ा कर वो तो ये आगे जा दे इन्हें चलाई तीन बच्चे ने पहचान एक गिलास बड़ा से तीन छोटे गिलास दो इधे वाला जो सीरे ने इन्हें को पुछ लो तसल्ली करके फिर पियो हां भैया इनका पास ट्रेन है वीडियो बड़ी पई है
एक मिनट रुक यार, एक मिनट रुक गया बस दिखला दे। देखने चाचा ने वीडियो कोई नहीं आता 580 90 तक आपकी थी भला चराए है तो चाक नहीं हो रहा रूम में थोड़ी सी कर रूम में